एक 585 वाट की प्लेट के ऊपर मैंने इसको चलाया हुआ है। मुकम्मल प्रोसीजर आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम जी। एक सादा फ्रिज, इन्वर्टर फ्रिज नहीं, सादा फ्रिज की बात कर रहा हूं। अगर ये हमने सोलर पे चलानी हो तो किसी भी सोलर एक्सपर्ट से अगर हम पूछेंगे कि भाई घर में मौजूद मीडियम या फुल साइज का सादा फ्रिज, इन्वर्टर फ्रिज नहीं, क्योंकि इन्वर्टर फ्रिज बहुत कम करंट लेता है और महंगा बहुत ज़्यादा है, तो घर में जो पहले से मौजूद सादा फ्रिज है उसको अगर हमने सोलर पे चलाना है, किसी भी सोलर एक्सपर्ट से अगर हम पूछेंगे कि भाई इसको हमने सोलर पे चलाना है तो कितना खर्चा आ जाएगा, तो आपको उसका जवाब मिलेगा भाई कम अज़ कम 2.5 लाख रुपए, 2,50,000 रुपये खर्चा आएगा सोलर का, जिसमें प्लेटें कम अज़ कम 4 होंगी 585 वाली, और साथ में इनवरेक्स का या किसी ब्रांड का आपको वो बताएंगे इन्वर्टर, तब जाके वो कहेंगे कि आपका घर का सादा फ्रिज आपका सोलर पे चल जाएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैं यही फ्रिज सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपये के खर्चे के अंदर चला रहा हूं। इस वक्त ये चल रहा है, सोलर पे चल रहा है। मैं आपको ये दिखा दूं, ये देखिए, ये सोलर पे चल रहा है। किस तरीके से चल रहा है, एक 585 वाट की प्लेट के ऊपर मैंने इसको चलाया हुआ है। मुकम्मल प्रोसीजर आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। वीडियो को मुकम्मल जरूर देखिएगा। मैं अपने घर का मुकम्मल सेटअप आपको दिखाने जा रहा हूं, एक एक चीज बताऊंगा, एक एक चीज का मैं आपको रेट बताऊंगा। और ये इतनी तारें आपको नजर आ रही हैं, किस लिए नजर आ रही हैं, क्या क्या, ये मैंने अपने फायदे के लिए सारी तारें लगाई हैं, आप ना लगाएं। एक एक चीज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने लगा हूं, क्या तरीका है, किस तरीके से आप एक सिर्फ 585 वाट की प्लेट 60,000 रुपए खर्चे के अंदर घर का एक फ्रिज और साथ में एक दो पंखे भी चला सकते हैं दिन के टाइम पे। ठीक हो गया। तो सबसे पहले तो मैं आपको शुरुआत करूंगा प्लेट से। एक 585 वाट की प्लेट कल का रेट मैं अगर आपको बताऊं तो 16,500 रुपए 585 वाट की एक प्लेट का रेट है। ठीक हो गया। 585 वाट की प्लेट का रेट 16,500 रुपए। ठीक है, मैंने एक प्लेट लगाई हुई है, ऊपर मेरे छत पे पड़ी है। एक प्लेट से आगे मैं जो तार लेके आया हूं वो है जी 6 mm की। तो यही तार जो है वो मैं अपनी प्लेट से एमपीपीटी की तरफ लेके आया हूं। ये आप देख सकते हैं, यहां भी नजर आ रही है क्योंकि इसके ऊपर पाइप चढ़ाया हुआ है। ठीक है। अच्छा, ये तार आ रही है जी ऊपर 585 वाट की एक प्लेट से नीचे। ये स्विच मैंने किस लिए लगाया, ये हड्डी का स्विच है जी। इसको मैं बतौर ब्रेकर यूज कर रहा हूँ। ब्रेकर लगाया था, वो खराब हो जाता है गर्म होके गर्मियों के अंदर। ठीक है। तो ये मुझे काफी अच्छा रिस्पांस दे रहा है, लेकिन ये है कि सस्ता भी पड़ता है। ब्रेकर 2,000 रुपए का है, ये सिर्फ 200-300 रुपए का मिल जाता है। ठीक है। तो मैंने जब सोलर बंद करना हो तो ये निकाल देता हूँ, सोलर जो है उसका वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। अभी ये चल रहा है। ये तार आ गई जी एमपीपीटी के अंदर। ठीक हो गया। अब एमपीपीटी की बारी आ गई जी। एमपीपीटी जो है वो, अच्छा, तार का मैं रेट आपको बता दूं, 6 mm की जो सारी मेरी वायर लगी है वो सिर्फ 2,000 रुपए की लगी है। ठीक है, क्योंकि मेरा सिंगल स्टोरी है तो साथ ही प्लेट ऊपर पड़ी है। उसके बाद मैं अगर आपको बताऊं, एमपीपीटी प्रिंस का एमपीपीटी है, 60 एम्पेयर का है, 12 वोल्ट 24 वोल्ट है। ठीक हो गया। तो ये मुझे मिला था जी 8,000 रुपए का। 8,000 रुपए का एमपीपीटी मिला है। आपने खुली हवादार जगह पे ये एमपीपीटी लगा देना है। देसी एमपीपीटी, जरूरी नहीं है प्रिंस का हो, कोई भी आप ले लें जो अच्छे किसी कारीगर से ले लें। तो आपने हवादार जगह पे पहले प्रिंस का एमपीपीटी पहले लगा देना है। ठीक है। उसके बाद जनाबे वाला मैं आपको बताऊं कि इसके साथ मैंने जो बैटरी कनेक्ट की हुई है वो बैटरी मैंने ये ओसाका की लगाई हुई है, ट्यूबलर बैटरी। आप छोटी बैटरी भी लगा सकते हैं। ठीक हो गया। अब जो एमपीपीटी से बैटरी की तरफ तार जाएगी वो आपने अच्छे वाली लगानी है, 10 mm की वायर लगानी है। मैंने क्या किया हुआ है आप देख सकते हैं, एक मेरे पास ये 10 mm की तार थी और ये एक साइड मैंने ये लगा दी है जैसे आप देख रहे हैं माइनस वाली, और इसी तरीके से जो प्लस वाली है ये मैंने 6 mm की डबल करके लगाई हुई है। ठीक है। अब ये अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो 10 mm वाली तार है ये भी इस वक्त गर्म है। ठीक है। लेकिन ये जो डबल मैंने 6 mm डबल करके लगाई है ये गर्म नहीं है, ये वाली फुल गर्म है। ठीक है। तो ये मैंने इसमें भी ब्रेकर के तौर पे ये यूज़ किया है। यहाँ पे हड्डी वाला स्विच जो बैटरी से एमपीपीटी के दरमियान है, ताकि हमने रात को जो है वो इसको बंद करना होता है एमपीपीटी को, क्योंकि ये रात को भी चलता रहता है।
तो बैटरी का इस्तेमाल होता है, इसलिए मैं यहाँ से इसको निकाल के MPPT भी बंद कर लेता हूँ। आप ब्रेकर भी लगा सकते हैं, लेकिन ख़ास ख्याल रखें MPPT से बैटरी के साथ तार बहुत कम लगती है, तो आपने वो वाली तार अच्छे वाली यूज़ करनी है। क्योंकि ये देखें यहाँ पे ये नीचे मैंने दोनों तारें 10 mm की लगाई हुई हैं, ठीक है। ये देखें फिर भी ये थोड़ी थोड़ी गर्म मुझे महसूस हो रही है। बहरहाल इतना टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा है ना इस वक्त, तो ठीक हो गया। अब ये बात आपको समझ आ गई। अब आपने MPPT जो है वो आपने हवादार जगह पे लगा के सबसे पहले उसको बैटरी से ऑन करना है। ये मैंने बैटरी के साथ इसके जो तारें हैं वो फिक्स कर दी हैं MPPT की, और साथ में इन्वर्टर की बात भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ताकि ये दोनों चीज़ें कब जलती हैं ज़्यादातर, जब इनकी यहाँ से तारें उल्टी लग जाएं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इनको फिक्स कर दिया ताकि यहाँ पे इनको उल्टी तार लगाने का जो है ना, वो यहाँ पे तार लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े। जब मैंने इन्वर्टर चलाना हो, यहाँ पे ये देखें ये बटन लगा हुआ है। MPPT जो है वो चलाना हो, बंद करना हो, तो ये देखें स्विच लगा हुआ है, इसको मैं निकालूंगा, ये बंद हो जाएगा। तो ये सारा सिस्टम इस तरीके से किया हुआ है कि बैटरी से उलट तार लगे ही ना, ताकि ना MPPT को कोई मसला हो या ना इन्वर्टर को हो। अब बात करते हैं इन्वर्टर की। ये अलकरम का इन्वर्टर 3000 वाट का इन्वर्टर है, और ये जो है 8000 रुपये का मुझे मिला था, 8500 रुपये का, ठीक है। तो ये अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये जल जाता है, ख़राब हो जाता है। भाई 2 साल से आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं, ये मैं चला रहा हूँ जी। इस वक्त भी आप देख सकते हैं इसके ऊपर जो भी नंबरिंग आ रही है 13.4 ये बैटरी बता रहा है, 240 वोल्ट ये दे रहा है, ठीक है। इस वक्त इसके ऊपर ये फ्रिज ऑन है, और साथ में मैं आपको इसके ऊपर एक पंखा भी साथ में चला के दिखाता हूँ। पंखा क्या मतलब कूलर, ठीक है। तो कूलर भी 2 पंखों जितना करंट लेता है, ठीक है। साथ में अगर आप AC DC पंखे यूज़ करें ना, जो खुर्शीद वाले आ रहे हैं जो 3 एम्पेयर 3.5 एम्पेयर लें, तो वो तो आप इसके ऊपर 2-3 आराम से चला सकते हैं, साथ में फ्रिज भी, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आपकी इन्वर्टर फ्रिज है तो फिर तो आप इसके ऊपर जितना लोड मर्जी चलाएं, ये एक प्लेट ही आपके लिए काफ़ी है। अब आपको मैं बाकी चीज़ें बताता हूँ कि मैंने क्या क्या इसमें यूज़ किया हुआ है। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कि ये इन्वर्टर मेरा चल रहा है जी, ठीक है। और ये मैंने एक लगाया हुआ है जी ब्रेकर, सोलर ऊपर लिखा है, वापडा लिखा है, ये देखें ये सोलर के ऊपर है, ठीक है। नीचे करूँगा वापडा पे हो जाएगा। मेरे मुकम्मल कमरे की वायरिंग ये सोलर और वापडा दोनों पे है, कि जब मैं रात को मैं वापडा पे कर देता हूँ, दिन को सोलर पे, ठीक है। इस वक्त ये देखिए ये एक लाइट, ये बहुत ज़्यादा लाइट लेती है, वीडियो बनाने के लिए लगाई हुई है। ये दूसरी लाइट, ठीक है। ये वाला पंखा मैंने ऊपर ये 12 वोल्ट पंखा लगाया हुआ है, इससे चला रहा हूँ। ये जो आती है सप्लाई, ठीक है, 220 वाली, ये भी इस वक्त इसी इन्वर्टर पे चल रहा है। एक पंखा 2 लाइटें चल रही हैं जी, और साथ में ये फ्रिज जनाबे वाला आप इस वक्त देख सकते हैं, नीचे से लाइट ऑन होती है। देखें ये मैं आपको सबूत के तौर पर दिखाऊं कि ये सोलर, ये वापडा, ठीक है। ये वापडा पे मैंने ये बोर्ड किया, ये बोर्ड ये डायरेक्ट मीटर से आ रहा है, इसका सोलर से ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि इस पे मैंने ये ओवन चलाना होता है, इस्त्री चलानी होती है, तो ये वापडा वाला है जी, ठीक है। और ये जो सोलर लिखा हुआ है, ये बोर्ड आप देख रही हैं, ये इसके ऊपर फ्रिज की तार लगी हुई है, ठीक है। ये सोलर पे है, और ये ऊपर जो बल्ब है ये भी सोलर पे है। ये देखें यहीं से ये बटन निकला हुआ है जी, ये देख लें, ठीक है। तो ये मैं आपको पूरा तरीका बताना था कि मेरे घर का सेटअप इसीलिए लगा हुआ है। बाकी तारें मैं आपको समझा देता हूँ कि ये इतनी क्यों लगी हुई हैं। ये तारें 2 लगी हुई हैं जी MPPT से डायरेक्ट आपने कोई चीज़ चलानी हो, 12 वोल्ट का पंखा वगैरह, तो ये डायरेक्ट MPPT से चल जाएगा। ये 2 तारें आ गई, ठीक है। ये 2 तारें बैटरी को जा रही हैं, ये 2 तारें आ रही हैं वापडा 585 वाट की प्लेट से। ये जो तारें आपको नज़र आ रही हैं, ये 12 वोल्ट पंखा जो मेरा छत पे लगा हुआ है, ये देखें। तो ये 2 तारें जो है वो पंखे की आ गई। मैंने इसको जब रात को डायरेक्ट बैटरी से चलाना होता है, तो मैं इस बोर्ड 12 वोल्ट में चला लेता हूँ। ये 12 वोल्ट की तार आ रही है, ये बैटरी के साथ कनेक्ट है जी, कि रात को मुझे अगर डायरेक्ट 12 वोल्ट से या दिन को डायरेक्ट 12 वोल्ट कोई चीज़ चलानी हो, तो ये मेरे पास साकटें काफ़ी सारी मौजूद हैं कि यहाँ पे मैं 12 वोल्ट कोई भी चीज़, जैसे मैं आपको ये चला के दिखाता हूँ, ये है एक लाइट है। मुझे ज़रूरत तो नहीं पड़ती, क्योंकि रात को भी मैं इन्वर्टर चला के लाइट्स चला लेता हूँ। तो मैं ये अभी लाइट आपको चला के दिखाता हूँ कि इसके अंदर करंट मौजूद है 12 वोल्ट का, ठीक है। इसके आगे भी आप स्विच लगा सकते हैं, ये देखें, ठीक है। ये देखें ये लाइट चल पड़ी, यहाँ पे यह 12 वोल्ट का करंट मौजूद है, ये डायरेक्ट बैटरी के साथ लगा हुआ है, ठीक है। और ये सारा मुकम्मल जी था। अभी मैं आपको इसके ऊपर कूलर चला के दिखाता हूँ। पहले आपको बता दिया क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। ये एक लाइट चल रही है,
और इसी तरीके से ये एक पंखा चल रहा है, ये एक लाइट चल रही है, ये बड़ी हैवी लाइट है, ठीक है, पंखे जितना, पंखे से भी ज़्यादा करंट लेती है, ठीक है। ये एक फ्रिज चल रहा है, मैंने आपको दिखा दिया। और अभी मैं आपको ये जो कूलर मैंने बंद किया हुआ था कि आवाज़ सही नहीं आती थी वीडियो के अंदर, अगर मैं इसको चलाऊं शोर ज़्यादा करता है, ये भी मैं अभी आपको चला के दिखा देता हूँ। ये देखें जी, ये भी मैंने आपको चला के दिखा दिया इसी इन्वर्टर के ऊपर। तो ये सारा मेरे घर का लोड, मेरे कमरे का लोड जो है वो एक प्लेट के ऊपर चल रहा है जी। और ख़र्चा मैंने आपको बता दिया है जी, सिर्फ 60,000 रुपये, 60,000 रुपये इसका ख़र्चा है जी मुकम्मल। आपको मुकम्मल ये 50 से 60,000 रुपये में आ जाएगा। 16,000 की प्लेट है, 8,000 का MPPT है, 8,000 का इन्वर्टर है, और ये तो मैंने सेकंड हैंड ली थी 25,000 रुपये की। आप छोटी प्लेट भी, छोटी बैटरी भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये मुकम्मल सेटअप था जी, आपको ये सारा मुकम्मल दिखाना था कि मैंने घर पे एक प्लेट सोलर सिस्टम पे क्या क्या चलाया हुआ है। कूलर में बंद कर लेता हूँ क्योंकि वीडियो में आवाज़ ज़्यादा आ रही होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें एक प्लेट पे चल रही हैं। थोड़ा सा अगर हम ध्यान से सारी चीज़ों का इस्तेमाल करें, कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती। हमेशा याद रखें, MPPT के ऊपर एक ही प्लेट लगाएं, 2 प्लेटों से ये ख़राब हो जाएगा। और अलकरम का इन्वर्टर को आपने हमेशा शॉर्ट सर्किट से बचाना है। शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए मैंने इसकी तारें फिक्स कर दी हैं। जब भी मैंने चलाना हो, मैं यहाँ से इसको बंद कर लेता हूँ, यहीं से इसको ऑन कर लेता हूँ। साथ में मैंने 220 वाला ये ब्रेकर लगाया हुआ है। रात को मैं नीचे कर देता हूँ, वापडा पे सारी चीज़ें चलती हैं, दिन को सोलर पे चलती हैं। रात को जब बिजली चली जाए तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे ये वाला स्विच देखे ना, ये स्विच है पंखे का, जो मेरी छत वाला पंखा है उसका, इसको मैं यहाँ से निकाल के यहाँ बोर्ड पे लगा दूंगा। ये 12 वोल्ट का बोर्ड सीधा बैटरी की तरफ आ रहा है। तो ये मुकम्मल सेटअप मैंने अभी आपको बता दिया। फिर भी लोग मुझे कमेंट में गालियाँ देंगे, झूठा कहेंगे, आपकी मर्ज़ी है। मैं एक जहन में रखें, ना ही मेरी कोई MPPT की शॉप है, ना ही मेरी बैटरी कोई इन्वर्टर की शॉप है, ना ही मेरी प्लेटों की शॉप है। मैं सिर्फ मैंने अपना सिस्टम लगाया, आपको बता देता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।